हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पाकिस व्लॉग्स। और यहाँ पे अब मैं स्टिकर्स बना रही हूँ बहुत अच्छे से। और अभी बहुत दिनों से मैंने व्लॉग नहीं डाले हैं क्योंकि मेरी आवाज़ मेरे को बुखार था, खांसी भी थी। और आप देख भी सकते हो मेरी आवाज़ को भी कैसा होगी मेरी आवाज़। और यहाँ पे मैं बना ही रही थी, देखो। और मेरे को बहुत दुख हो रहा है, देखो मैं बना रही थी, देखो ये मैं कट कर रही हूँ और स्टिकर्स बनाऊंगी। और बन जाने के बाद ठीक है मैं आपको बताऊंगी। बाय।